Hello students, welcome to your PDF. I am Jitendra Kumar Tyagi and in this video I am going to discuss some important information regarding your CCMT 2022. So all of you know that results of allotments of round 2 have been announced by CCMT. So now after getting the allotment results, many students are confused that what is the next step, what to do, okay. So in this short video I will tell you the things which you have to do after the allotment results, right. So in simple minimum time we will discuss the things. So case number 1, you did not get any seat in round 1 and you did not get any seat in round 2 also, okay. Aapko round 1, round 2 mein abhi tak koi seat nahi mila hai, theek hai, round 2 mein kuch nahi mila hai aapko, don't worry, just wait for round 3. You need not to do anything, okay? आपको कुछ नहीं करना है, कोई एक्शन नहीं लेना, आपको जस्ट वेट करना है फॉर द अनाउंसमेंट्स ऑफ राउंड 3, देयर यू मे गेट सम सीट, ओके? तो ये एक स्टूडेंट्स की कैटेगरी हो गई जिनको अभी तक कोई अलॉटमेंट ही नहीं हुआ है, कुछ नहीं करना आपको, कोई एक्शन नहीं लेना, राइट? केस नंबर 2, दोज हु डिड नॉट गेट एनी सीट इन राउंड नंबर 1, ओके, इन राउंड 1 दे डिड नॉट गेट एनी सीट, बट इन राउंड 2 fortunately they got some seat, okay. So they have to do many things now. First time they are getting seat, so they have to do all the activities which many students have already done in the round 1 who earlier got the seats, okay. So what are those options? The first thing, you have to pay the seat acceptance fee, okay. The first thing hai, that is you have to pay seat acceptance fee 30,000 for general and another amount for other categories, okay. General EWS OBC ke liye 30,000 hai, to wo automatically aapko dekhega, when you will log in you will find seat acceptance fee SAF, okay. So jo bhi amount hoga wahan pe dikh jayega, you can pay that online. So first activity you have to do this one. Now after this SAF, you can, for detailed information you can also watch my previous video in which I have discussed all the things, okay. Then you have to show your willingness, okay. So willingness means there are 3 options, float, okay, float, then slide, there is one option of float, there is another option of slide, okay, and third one is accept the seat or freeze it, okay. So float, slide, freeze, only 3 options you will get, okay. So if you, if the seat allotted to you is comfortable for you and you are ready with this seat, you do not want to proceed further, in next round you do not want to go, okay, then what you have to do? You just freeze it, okay. Aapko kya karna hai? Freeze karna hai isko. But if you want upgradation, then you have to float. If you want to try for other options above this in your list, preferred list, ओके, तब आपको क्या करना है? आपको इसको करना है फ्लोट, ओके. एंड इफ यू गॉट ए सीट इन सम गुड कॉलेज, सो यू डोंट वांट टू लीव द कॉलेज, यू वांट टू स्टे इन द सेम कॉलेज, यू जस्ट ओनली वांट टू अपग्रेड द ब्रांच, ओके. यू वांट टू स्टे इन द सेम कॉलेज बट यू वांट टू अपग्रेड द ब्रांच, यू हैव टू चूज स्लाइड, ओके. एंड देन यू हैव टू अपलोड द डॉक्यूमेंट्स एंड वेरीफाइंग ऑफिसर ऑफ द अलॉटेड इंस्टीट्यूट दे विल चेक योर डॉक्यूमेंट्स. And if they raise any query, you have to answer that within the time, okay. So for these activities, a last date is 29th of June. Before this, you have to do all these activities, okay. 29th June से पहले आपको SAF deposit करना है और document uploading करना है अपना, ठीक है ना? Document upload करने के बाद और अपना willingness आपको show करना है कि freeze, float या slide, ये 3 option आएंगे. And once you pay the fee और document आप upload करते हो and documents are verified, then you can get one more option of withdrawal, okay. You withdraw ka option tab aa jayega aapka, clear. So jo abhi pehli baar jinko seat mila hai, ye information unke liye ho gaya, okay. Now who is the, what is the next category of student? Next category of students is those who have got a seat in round 1 also and they have chosen the option of float, okay. Float or slide, jo bhi option unhone choose kiya tha,
मोस्ट प्रोबेबली सबने फ्लोट ही किया है ज़्यादातर बच्चों ने। सो जिन्होंने फ्लोट ऑप्शन या स्लाइड ऑप्शन चूज किया है, अब राउंड टू में देर इज सम अपग्रेडेशन और देर इज नो सम अपग्रेडेशन, बोथ पॉसिबिलिटीज में बी देयर। तो ऐसे बच्चे जिनको पहले राउंड में सीट मिल चुका था, अभी उनको उनके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड है, SAF ऑलरेडी पेड है, ओके, सो वो तो कुछ नहीं करना है। अभी नया इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हुआ है, मान लिया अपग्रेडेशन हुआ है, अब जब आप अपग्रेडेशन के बाद लॉगिन करते हो, अपना रिजल्ट देखते हो, तो लॉगिन करने पे आपको ये ऑप्शन दिखेंगे, देखो स्क्रीन पे जो दिख रहे हैं ना तो यहाँ पे सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आप देख सकते हो, चेंज विलिंगनेस का ऑप्शन भी आ रहा है, फी पेमेंट डिटेल्स, ओके, और विदड्रॉवल सर्विसेज, विदड्रॉ करने का काउंसलिंग से यहाँ पे क्लिक करोगे यू विल गेट द लिंक फॉर विदड्रॉ, ओके। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए क्या करना है उनको, अब यहीं पे मेन कंफ्यूजन है कि हम क्या करें, फ्लोट का अलग से कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है उनको भी, ठीक है। तो आप क्या करोगे यहां पे, अगर आपको जो भी आपको सीट मिली है या अपग्रेडेशन हुआ है और आप फर्दर चाहते हो अपग्रेडेशन, यू वांट अपग्रेडेशन अगेन, ओके, सो यू नीड नॉट टू डू एनीथिंग नाउ, ओके, आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट वेट, ओके, ऑटोमेटिकली इट इज फ्लोटेड, आपको दिखाई देगा वहां पे कि आपका भी करंट स्टेटस फ्लोटिंग चल रहा है, ओके। तो अगर आप अगले राउंड में जाना चाहते हो आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, आपको केवल क्या रखना है, फ्लोटिंग मोड ऑटोमेटिकली फ्लोटेड है वो, आपको करने की जरूरत नहीं है, फिर से फ्लोट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिकली शो करेगा वो, ओके। लेकिन जो न्यू अलॉटेड इंस्टीट्यूट है, अगर वहां से कोई क्वेरी आती है रिगार्डिंग योर डॉक्यूमेंट, वो आप ध्यान रखना, डॉक्यूमेंट के लिए उसका स्टेटस आप चेक करते रहो। तो कोई भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट न्यू इंस्टीट्यूट में अगर मांगते हैं तो आप उसको डिपॉजिट कर सकते हो, ठीक है, लेकिन आपका ऑलरेडी हो चुका है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, क्लियर। नाउ नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, इफ वी क्लिक ऑन चेंज विलिंगनेस, मींस पीछे मैंने अभी आपको शो किया था विलिंगनेस का एक ऑप्शन, अब जो बच्चे हैं कि उनको सीट मिल चुका है और वो सीट को चाहते हैं फ्रीज करना, दे डोंट वॉन्ट टू गो फॉर फर्दर राउंड्स, आगे अगले राउंड में नहीं जाना चाहते, जो उनको डिजायर्ड सीट था वो मिल चुका है, तो ऐसे बच्चे क्या करेंगे, अब फ्लोटिंग चल रहा है भी उनका स्टेटस, उसको फ्रीज करना है उनको ना, जो फ्लोटिंग मोड में भी दिखाएगा उनको, तो आप यहां पे देख सकते हैं करंट विलिंगनेस जो पिछले राउंड से आ रहा है आपका, दैट इज फ्लोटिंग, तो यही चलेगा ऑटोमेटिकली, अगर कुछ नहीं करोगे फ्लोटिंग में रहेगा, ठीक है। बट आप तो फ्रीज करना चाहते हो, आपको कॉलेज मिल चुका है, तब आपको यहां पे चेंज योर विलिंगनेस पे क्लिक करना है, सेलेक्ट न्यू विलिंगनेस फॉर पार्टिसिपेशन इन फर्दर राउंड्स ऑफ सीट एलोकेशन, सो फ्रीजिंग नो अपग्रेडेशन, इसको आपको चूज करना है, आपकी सीट क्या हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी यहीं पे, ओके, ये बुक हो गई आपकी सीट, उसके बाद क्या करना है आई विल एक्सप्लेन। तो जो बच्चे, ठीक है, जिनको सीट मिल चुकी है, एग्री है सीट से, आगे राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, वो अपना विलिंगनेस चेंज करेंगे, फ्रीजिंग करेंगे। एंड इफ एनी स्टूडेंट वॉन्ट टू सरेंडर द सीट, अगर आप सरेंडर करना चाहते हो, जो सीट आपको allocated है या पहले से allocated है या recently अभी allocate हुआ है या upgrade हुआ है, you are not happy with that seat and you don't want to keep with you, okay, आप उसको अपने पास रखना ही नहीं चाहते हो, मतलब आप चाहते हो कि मुझे मिले या ना मिले I don't care, मुझे चाहिए नहीं, मतलब ये, in that case सरेंडर एंड पार्टिसिपेट इन द नेक्स्ट राउंड, ये ऑप्शन आपको चूज करना है, आपको सरेंडर कर देना है सीट, नेक्स्ट राउंड में आप चले जाओगे इफ यू चूज दिस ऑप्शन, ओके। और थर्ड ऑप्शन क्या है, स्लाइडिंग, मींस अभी तो आपने फ्लोट किया होता लास्ट राउंड में, बट अभी अपग्रेडेशन हुआ और आप एक अच्छे कॉलेज में आ गए हो, अब आप कॉलेज को चेंज नहीं करना चाहते, आप सेम कॉलेज में रहना चाहते हो, ठीक है, आप चाहते हो इसी कॉलेज में मेरी केवल ब्रांच अपग्रेडेशन हो, इन दैट केस यू हैव टू चूज दिस स्लाइडिंग, ओके, अपग्रेडेशन विद इन इंस्टीट्यूट, इस पे आपको टिक करना है। तो राउंड टू के रिजल्ट्स में बच्चों, जो भी आपको अभी आपका स्टेटस है, जिन्होंने ऑलरेडी पहले राउंड में जिनको कुछ मिला था उनके बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है ना, तो उनको यहां पे फ्लोटिंग दिखेगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना कि फ्लोटिंग कहीं दिख नहीं रहा, दोबारा से फ्लोट करना चाहता हूं, अगेन आई वॉन्ट टू फ्लोट बट आई एम नॉट फाइंडिंग द ऑप्शन, तो उसकी वरी मत करो, ऑटोमेटिकली फ्लोटिंग मोड में चल रहा है। आप अगर इसको फ्रीज करना है या सरेंडर करना है या स्लाइडिंग करना है, देन यू हैव टू चूज एनी वन ऑफ द थ्री ऑप्शंस, ओके। तो ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेरी है बच्चों, जो आपको ध्यान से समझ लेना है यहां पे, कि अगर आप फ्लोटिंग करना चाहते हो ऑटोमेटिकली फ्लोटिंग में ही है, क्लियर। और ये उनके लिए है जो राउंड टू में उनका अपग्रेडेशन हुआ है या जिनको पहले से ऑलरेडी मिल चुका है सीट। नाउ इफ यू गॉट योर फेवरेट चॉइस एंड यू डोंट वॉन्ट एनी अपग्रेडेशन, तो जो अभी मैंने आपको बताया कि आपको फेवरेट सीट मिल चुका है, अब आपने पीछे विलिंगनेस में फ्रीज कर दिया,
ये उन बच्चों के लिए जो सीट मिल चुका है जिनको, ठीक है ना, कि अब फाइनली मेरे को सीट मिल गई है, मैं इसी में रहना चाहता हूँ। आई डोंट, मान लिया किसी को NIT तिरुची में कंप्यूटर साइंस मिला, उसको चेंज ही नहीं कर रहे हैं अभी, ठीक है, तो पहले तो वो विलिंगनेस में फ्रीज करेगा, पहला स्टेप तो पिछला हो गया, ठीक है ना। विलिंगनेस में क्या करना है, फ्रीज करना है, और 29 जून से पहले पहले करना है, 29 जून से पहले ये डिसीजन लेना है। नाउ फ्रीज करने के बाद अगला क्या है, देखो, क्लिक चेंज विलिंगनेस, जो भी पीछे मैंने डिस्कस किया, फ्रीज बिफोर 29 जून, ठीक है। उसके बाद 11th of July से 16th of July के बीच में मेन काम है आपका, ठीक है। जिन्होंने फ्रीज कर लिया है, ऐसे बच्चों का जो मेन अभी वो आएगा एक्शन, जो उनको लेना है, वो कब लेना है, 11th of July, ठीक है, 11th जुलाई से लेके कहां तक, 16th जुलाई के बीच में, यहां पे आपको एक एक्टिविटी करनी है, बिटवीन 11th of July एंड 16th of July। ये आपका तब तक राउंड 3 भी आ जाएगा, ठीक है ना। तो राउंड 3 के बाद का ये प्रोसीजर है। अब आपका फ्रीज कर दिया आपने, बेफिक्री से बैठ सकते हो 11th जुलाई से 16th जुलाई के बीच में। तब आपको क्या करना है, ऑनलाइन एडमिशन आपको कंफर्म करना है अपना, ठीक है, इन द फाइनली एलोटेड इंस्टीट्यूट, जो भी आपको इंस्टीट्यूट अलॉट हुआ है, आपके पास एक सीट है, ठीक है, तो उसका आपको डिपॉजिट करना है, क्या, पार्शियल एडमिशन फी, ठीक है, पार्शियल एडमिशन फी ऑनलाइन डिपॉजिट करना है। CCMT के पोर्टल पे ही आपको इसका लिंक मिलेगा, वहीं पे आपको पे करना है, जैसे आपने ऐसे पे किया था। और ये कब करना है, 11 जुलाई से 16 जुलाई के बीच में। इसमें 10,000 और आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा पार्शियल एडमिशन फी, ठीक है। अब ये उन बच्चों के लिए है कि जो आगे और आगे भी जा सकते हैं, अगले राउंड्स में भी जा सकते हैं, स्पेशल राउंड में भी जा सकते हैं, तो आपको पार्शियल एडमिशन फी पे करना है। बट इफ एनी स्टूडेंट डज नॉट वॉन्ट टू गो फॉर फर्दर राउंड्स, आप आगे के राउंड्स में जाना नहीं चाहते हो, आपको सीट मिल गई है, ठीक है, आपने ये PF डिपॉजिट कर दिया है, उसके बाद आपको ये ऑप्शन और आ सकता है एक एक्स्ट्रा इंस्टीट्यूट की तरफ से, कि बैलेंस फी अपना डिपॉजिट कर दो, उसका लिंक भी आपको मिल सकता है। वो कॉलेज की तरफ से आपको ईमेल आ सकता है कि जो पेंडिंग पेमेंट है आपका फी का, मान लिया आपकी टोटल फी पर सेमेस्टर 70,000 है, ठीक है, अभी आपने 30,000 तो पहले डिपॉजिट किया है SAF, 10,000 आप PF डिपॉजिट कर दोगे, ठीक है ना, तो बैलेंस जो बचेगा वो भी आप पे कर सकते हो, ठीक है, जो कंफर्म है, जो स्पेशल राउंड में नहीं जाना चाहते, बट जो स्पेशल राउंड में जाना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे, ये PF तो उनको भी डिपॉजिट करना पड़ेगा 10,000, लेकिन कंप्लीट फी पे नहीं करना आपको इंस्टीट्यूट का, केवल PF आपने डिपॉजिट कर दिया, आपकी बुक हो गई सीट, यू कैन गो फॉर स्पेशल राउंड, ठीक है। और लास्ट में जब दोनों स्पेशल राउंड कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद 11th अगस्त से लेकर 12th अगस्त के बीच में आपको बैलेंस फी पे करना है सभी को, जिनको स्पेशल राउंड्स में ऑफर मिले होंगे या ऑलरेडी जिनके पास ऑफर हैं, उन सभी को अपना टोटल ड्यूज क्लियर करना है 11th 12th अगस्त के बीच में। जो भी आपका फाइनली एलोटेड इंस्टीट्यूट है, वो आपको ऑफलाइन बुला सकते हैं या ऑनलाइन करना पड़ सकता है, ठीक है। फिजिकल रिपोर्टिंग, वो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, CCMT की वेबसाइट पे भी आ जाएगा, और कॉलेज की तरफ से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ओके, तो ये मेन डेट्स हैं जो आपको याद रखनी है। राउंड 3 के बाद, जब राउंड 3 हो जाएगा, उसके बाद आपको PF डिपॉजिट करना है 11 जुलाई से 16 जुलाई के बीच में। और अगर आप स्पेशल राउंड में नहीं जाना चाहते हो, वहां पे अगर आपको ऑप्शन दिखता है कि बैलेंस फी जो भी आपका उसको पे कर सकते हो, वो भी पे कर देना। ओके, और जिसने यहाँ पे स्पेशल राउंड में जाना है, केवल PF डिपॉजिट कर दिया 10,000, यहाँ पे पहले 30,000 ऑलरेडी कर चुका है, 40,000 हो गया, ठीक है। अब स्पेशल राउंड के बाद लास्ट में, फिर जब दोनों राउंड ओवर हो जाएंगे, तो 11th और 12th अगस्त में आपको, इस ड्यूरेशन में आपको फाइनल सारा पेमेंट क्लियर करना है, जो भी इंस्टीट्यूट की फी है वो आपको डिपॉजिट करनी है। तो ये हमारे मेन स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं, एंड आई होप कि आप सभी को क्लियर हो गए होंगे कि किस बच्चे को क्या एक्शन लेना है। ओके, नोट कर लीजिए जल्दी से डेट्स, और वेबसाइट को आप फ्रीक्वेंटली विजिट करते रहें, जो भी नोटिफिकेशन आपको मिलता है उससे आप अपडेटेड रहें, राइट। सो फाइनली आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा, मैंने केवल पार्टिकुलर चीज़ें बताई हैं उन बच्चों के लिए, अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड करके, ठीक है। और रिफंड, अगर आपको रिफंड के रूल्स ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ एक वीडियो में, वहाँ पे आप जा सकते हो, रिफंड आप कभी भी ले सकते हो, केवल आपका 1,000 या 2,000 ही डिटेक्ट होता है, उसका वरी नहीं करना है, ठीक है। आप अपनी सीट बुक करके रख सकते हो, स्पेशल राउंड 2 के बाद में दिक्कत आएगी रिफंड में, उसके पहले कभी भी आप रिफंड ले सकते हो। ओके, स्मॉल डिडक्शन इज देयर ओनली। ओके स्टूडेंट्स, सो कीप वॉचिंग एंड वी विल keep updating you with the new actions to be taken.